भाई सबसे पहले तो आप जरा इस अर्थक्वेक की वीडियो देखिए, जिससे कि दोस्तों पहली बात तो देखने में आपको ये किसी मूवी का सीन लग रहा होगा, लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये अर्थक्वेक दरअसल थाईलैंड और म्यांमार में आया था, जिसने भाई यहाँ की बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स को हिला के रख दिया था। जी हाँ दोस्तों, मैं वही थाईलैंड की बात कर रहा हूँ जो कि अपने नाइट क्लब और स्पास की वजह से काफी ज्यादा फेमस है। और दोस्तों जी हाँ, इसी कंट्री में जंजले ने रातों रात ही सब कुछ तहस नहस करके रख दिया था, क्योंकि दोस्तों इस अर्थक्वेक की शिद्दत इतनी ज्यादा तेज थी कि इससे बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स गिरते गिरते बची थी। और आप इन सब का अंदाजा यहाँ से लगा सकते हैं कि दोस्तों इन बिल्डिंग्स के ऊपर जो पुल थे उनका पानी भी नीचे गिरने लगा था, जो कि भाई साहब आप इस वीडियो में साफ साफ देख सकते हैं। और दोस्तों साइंटिस्ट के मुताबिक इस अर्थक्वेक की शिद्दत 7.7 रिकॉर्ड की गई थी।